तो मैं भिवाड़ी में आ गया था, यहाँ पे सुबह दी थी बाइक रिपेयर करने के लिए, जो डेंट था इसका। तो अभी मैं मैकेनिक से बात करता हूँ कि क्या सिचुएशन है गाड़ी की। ये भैया जिन्होंने गाड़ी को थोड़ा ठीक किया है अभी। इसका कहीं उसमें जंपिंग में कहीं इसका रिम बेंड हुआ था, तो उसका हमने रिपेयर कर दिया है फिलहाल। अभी आपका शायद मेरे ख्याल चल जाएगा। अच्छा, तो रिम बेंड हो गई है और अंदर से इनकी क्रैक हो गई है। अब जब क्रैक हो गई है तो मैंने बोला भैया करोल बाग में एक बार दिखा दो, नया मिल जाए तो ले लो, क्योंकि ट्यूबलेस चलाने में वहाँ पंक्चर कहाँ ठीक कराओगे। अगर ट्यूबलेस चलानी है तो नया ले लो, करोल बाग जो आगे पहुँच जाओ सुबह 11 बजे, ना तो जैसे हम लोग क्रैक हैं आप भी क्रैक हो जाओगे। तो मैं कल सुबह यहाँ से सोच रहा हूँ बाइक को लेकर करोल बाग निकल जाऊँ और फिर ठीक करा के अपना जो नेक्स्ट और ट्रिप है आगे वो चालू रखूँ। तो कल सुबह मैं जाने वाला हूँ करोल बाग यहाँ से, तो लेट्स सी क्या होता है। गुड मॉर्निंग गाइस, मैं हूँ भिवाड़ी में और कल मैं यहाँ पे रुका था और मुझे अजय भैया ने यहाँ पे अपने घर पे रखा था। ये है अजय भैया, इन्होंने ही मुझे बताया कि आप करोल बाग जाओ और गाड़ी का काम कराओ। तो आप क्या कहेंगे इस सिचुएशन के बारे में? तुझे सोया ना गया, तड़पती आत्मा तेरी, जल्दी जाना है, घुस गया अंदर, जा भाई एंजॉय कर। ये कह रहे हैं कि थोड़ा और रुक के जा, बट अभी मेरे को आगे राइड करना है, तो मैं अभी निकल रहा हूँ और अभी मैं सीधा जाऊँगा दिल्ली करोल बाग और वहाँ पे चेक करूँगा कि रिम मिलता है कि नहीं, और फिर देखते हैं वहाँ से मैं आगे कंटिन्यू करूँगा अपनी ट्रिप। जब मेरा रिम रिप्लेस हो जाएगा तब तेरा सी यू गाइस, रिप्लेस कर देते हैं। चलो गाइस, थैंक यू अजय भैया। ओके जी, बाय बाय, एंजॉय, बाय बाय। बाय बाय। थैंक यू, थैंक यू। फाइनली पहुंच गया हूँ नए वाला करोल बाग और यहाँ पे मैं अपना स्पेयर पार्ट ढूंढूंगा और अभी खुली नहीं है मार्केट, अराउंड 10 बजे खुलती है, तो मैं वेट कर रहा हूँ यहाँ पे। तो वेट करूँगा अभी और 10 बजे के बाद आपको अपडेट करता हूँ। मैं पहुँच गया हूँ, अभी मैं हूँ नए वाला करोल बाग में, वेट कर रहा हूँ शॉप्स ओपन होने का। मेरे एक फ्रेंड आ चुके हैं, वो मेरी हेल्प कर रहे हैं अभी स्पेयर पार्ट ढूंढने में। ये है विकी भैया, हेलो। ये ढूंढ रहे हैं मेरे लिए स्पेयर पार्ट। ये शॉप पे आया हूँ मैं। बोलो। अभी हम आकाश की बाइक के लिए जो इसका फ्रंट का एलॉय है, तो मार्केट अभी ये जो नई वाला खुलती नहीं है, एक्चुअली में 11 बजे के बाद ही खुलती है। अब जितने कांटेक्ट थे मेरे, उनसे बात की है मैंने, तो उन्होंने कहा कि अभी अरेंज करवाते हैं। तो थोड़ा सा वो साइज़ देख रहे हैं अभी। यामा का जो ऑथोराइज डीलर है इसमें हरध्यान सिंह रोड पे 13 नंबर गली में, हम उसके पास आएंगे। अब उसने बोला कि थोड़ा सा वेट करो, फिर बाकी देखते हैं, फिर बताते हैं मैं आपको। ये है नए वाला मार्केट, यहाँ पे सारे स्पेयर पार्ट्स मिलते हैं गाड़ी के। तो होपफुली मेरे को मिल जाए, मैं यहाँ से लगवा लूँ और आगे निकलूँ यहाँ से। और एक शॉप सर्च कर रहा हूँ मैं।
है पूरा नाई वाला मार्केट। तो चलाने जयपुर से लाने के लिए ट्यूब डाली है इसमें। ये भैया मेरा टायर लगा रहे हैं अब। कितने टाइम में लग जाएगा भैया? 10-15 मिनट में हो जाएगा। 10-15 मिनट में। ये जो आया हूँ मैं साहिल ऑटो पार्ट्स, और यहाँ मेरी गाड़ी रिपेयर हो रही है। यामा डीलर साहिल ऑटो पार्ट्स, और ये भाई ये पूरा फिटिंग करके देंगे मेरे को। इसका जो ट्यूबलेस टायर है वो भी सही करके देने वाले हैं। ये विकी भैया ने मेरी काफ़ी हेल्प की, और यही लाए हैं इस शॉप पे। ये जिस शॉप पर मैं लेकर आया हूँ 1998 में आया था मैं लास्ट टाइम। मेरे पास यामा RX 100 थी, उसका नंबर है DNX 3882। तो तब यानी कि ये सोच लो कि सबसे पुरानी शॉप है कि जो यामा का जो ऑथराइज डीलर है इस करोल बाग के अंदर, साहिल ऑटोस, नाई वाला साहिल ऑटोस। कभी भी किसी को कोई पार्ट चाहिए हो तो यामा, तो आप यहाँ पर आओ, रिजनेबल प्राइस पर मिलेंगे। और सबसे बड़ी बात है कि बिल्कुल ओरिजिनल मिलेंगे आपको ये। ठीक है जी। तो मेरी गाड़ी बन जाएगी तो मैं यहाँ से आगे निकल जाऊँगा। तो जस्ट वेट कर रहा हूँ अपनी गाड़ी बनने का। सी यू गाइस। ये 3915 रुपीज़ में पड़ा है मुझे ये जो रेम है फ्रंट व्हील का। ये रहा पुराना वाला जो डैमेज हुआ था। मैं यहाँ पे कुलचे खाने आ गया हूँ। ये कुलचे बन रहे हैं अब। भूख लग जाती है, अब तो भूख लग जाएगी तो बंद है। ये क्या कहते हैं अपने यहाँ के कुलचे हैं, ये सूजी के कुलचे, ये काटे के भी आते हैं। तो अभी खा के मैं आगे निकलूँगा। ऑयल चेंज। इसका डिस्क ब्रेक टाइट कर दिया ना। अब आकाश ने जो न्यू रिम है अपना चेंज हो गया। अब ये पुराने वाले रिम को लेकर हम कबाड़ी के पास जा रहे हैं। कबाड़ी के पास जा रहे हैं। इसका कितना मिलेगा अब देखते हैं इसका क्या मिलता है हमें। ये पूरा क्रैक हो गया था अंदर से, हाँ, तो अभी इसको चेंज कर दिया है और जा रहे हैं कबाड़ी के पास यहाँ पे नए वाला मार्केट में, देखने कितना रेट मिलेगा। चल 100 रुपये किलो। हेलो, तो महंगा हो गया यार। नहीं हाँ डाउन है। रेट डाउन बना रहे हो? हाँ बनाएंगे यार, कहेंगे यार तूने कम दिया हमें। डाल दो। विकी भैया थैंक यू वेरी मच, आपने बहुत मदद की। आकाश की बाइक रेडी हो गई है, और इसका जो फ्रंट एलॉय है वो न्यू डलवा दिया है। और इसका जो ऑयल जो करना था वो ऑयल भी चेंज करवा दिया है। बाकी अब गाड़ी सेट है दौड़ने के लिए अपना घोड़ा। अभी सीधे जाकर रुकेगी नाइट में शोगी में, और नेक्स्ट भी स्टार्ट हो जाएगा स्पीति कार सर्किट पूरा। थैंक यू, ओके थैंक यू सो मच।
यहाँ पे वाटर ब्रेक लिया था, अब वाटर ब्रेक से आगे निकल रहा हूँ। अभी हूँ सोनीपत में। सोनीपत से निकल रहा हूँ आगे। यहाँ पे आधे घंटे का वाटर ब्रेक लिया, बहुत गर्मी है। सो आई हैव रीच्ड नियर चंडीगढ़। तो नाइट स्टे मैं यहीं पे करने वाला हूँ। ये चंडीगढ़ से थोड़ा सा आगे मैंने ये रूम लिया हुआ है। ये रूम मुझे 1000 रुपये का पड़ा है विद AC। चंडीगढ़ के अंदर एंटर करते हो तो और ज़्यादा एक्सपेंसिव है, तो मैं थोड़ा सा बाहर रुक गया और ये रूम लिया है मैंने। इट इज़ जस्ट ऑन द हाईवे। दिस इज़ द व्यू। वो हाईवे जा रहा है आगे से।